कैसा लग रहा है अभी आपको? मैं बिल्कुल ठीक ही हूँ तकरीबन। आज तो मेरे को मतलब हो गया, सेट हो गया, हाँ, लग रहा है चल के हाँ बिल्कुल बेटर हो गया। मैंने तो मरने तक की कोशिश कर ली थी भाई, अब सुसाइड ही कर ले, तेरा इलाज नहीं है कुछ भी नहीं। तो बताइए क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम सतीश तंगोर है जी। ठीक है सर, क्या दिक्कत आ रही है? बड़ा ही